यार को इधर कुछ हैपन हो गया है। अभी जहाज़ भी ऊपर नज़र आ रहा है, आप देख रहे हैं। अभी मैं भी इधर विंडो में खड़ा देख रहा हूँ। पुलिस वाले भी उधर काफ़ी खड़े हैं, वैन भी है, जहाज़ भी ऊपर चल रहा है। पता नहीं क्या वो है, नीचे जाकर देखना पड़ेगा भाई क्या चल रहा है। पुलिस है, आज बॉम्बफायर नाइट भी है, तो पता नहीं क्या हुआ है। अभी नीचे जाकर देखना पड़ेगा ऐसा क्या मसला है। पुलिस भी है, हेलीकॉप्टर भी चल रहा है और बहुत कुछ हो रहा है नीचे। एरोप्लेन भी है, क्या क्या है। हेलीकॉप्टर भी ऊपर से नज़र रख रहा है। नीचे कुछ बड़ा हुआ है, कोई सीरियस क्राइम हो गया है, कोई एक्सीडेंट हुआ है या फिर किसी ने किसी की वाट लगा दी है, ऐसा कुछ है। ऐसा ही अभी देखते हैं नीचे जाकर।